हेलो गाइस, दिस इज पवन विश एंड यू आर वाचिंग लखनऊ राइड। आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज हम आपके लिए एक बेहतरीन वीडियो लाए हैं। आप लोग बहुत डिमांड करते हैं कि भैया ट्रैक्टर बाजार कवर करिए और कोई नया ट्रैक्टर बाजार दिखाइए। तो आज एक नए डीलरशिप को हम अपने चैनल के साथ जोड़ रहे हैं। आज हम आ गए संकल्प ट्रैक्टर बाजार। ये आपको बाराबंकी में पड़ेगा। बाकी शॉप की डिटेल्स आपको नीचे मिली जानी है। यहाँ हम आपको बहुत ही बेहतरीन कलेक्शन दिखाएंगे ट्रैक्टर का, जिसमें आपको सोनालिका का, पावर ट्रैक का, डी मैसी, फर्गूसन का और भी स्टेप बाय स्टेप हम लोग ट्रैक्टर कवर करेंगे। सो वीडियो के एंड से जरूर बने रहिएगा, वरना कोई भी ट्रैक्टर आपसे मिस हो सकता है। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। सब्सक्राइब के साथ साथ आपको बगल में जो घंटी मिल रही होगी आप उसको भी दबा देना, जिससे हमारी नए वीडियो जानकारी सबसे पहले आप तक पहुँचेगी। और साथ ही साथ आप मुझे इंस्टाग्राम फॉलो कर सकते हैं, नीचे आपको लिंक मिल रही होगी। इंस्टाग्राम पर आप मुझसे जुड़ सकते हैं, वहाँ मुझसे आप बातें भी कर सकते हैं। वहाँ मैं अपने चैनल के सारे अपडेट्स डालता रहता हूँ। तो चलिए शॉप के ओनर बुलाते हैं, उनसे बात करते हैं, गाड़ियाँ कवर करते हैं। लेकिन उससे पहले आपके स्क्रीन पर वो नाम जहाँ वीडियो पर अच्छे से कमेंट करें, हमें प्यार और सपोर्ट देते हैं। तो हमारे साथ भैया जुड़ चुके हैं। भैया आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। कैसे हैं आप? बढ़िया है। अपना नाम बताइएगा। पवन कुमार यादव। पवन कुमार यादव। दो पवन आज आपको ट्रैक्टर बाजार इंट्रोड्यूस कर रहेंगे। संकल्प ट्रैक्टर बाजार कहाँ पड़ेगा? कुरौली। कुरौली में पड़ेगा, ठीक है। बाकी शॉप की डिटेल्स आपको नीचे मिली जानी है। कुरौली बाराबंकी, ठीक है, फैजाबाद रोड जी। तो बाकी पवन भाई ये बताइएगा यहाँ पे क्या क्या मिलने वाला है, ट्रैक्टर में क्या क्या है स्टॉक में? ट्रैक्टर हमारे पास सारे ब्रांड के हैं। जैसे? ठीक है, जैसे सोनालिका, पावर ट्रैक, मैसी जी, स्वराज और स्टेप बाय स्टेप हम लोग उसको कवर करते रहेंगे। अभी जहाँ पे हम लोग खड़े सोनालिका पास शुरुआत यहीं से करते हैं। तो भैया इसकी डिटेल्स क्या है? मॉडल ये 2020 मॉडल है। 20 का मॉडल है। 20 में वैसे कौन से मंथ की होगी? ये अप्रैल की है। अप्रैल की, ठीक है। ओनर कितने होंगे इसके? फर्स्ट ओनर। चलिए कितने घंटे चली है? 300 घंटे चली। 300 घंटे चली है। कुछ मीडियम कोई छिड़खानी तो नहीं होती ना? जिसको डाउट है चेक करवा सकता है, आराम से चेक करा सकता है। सब ब्रांड न्यू गाड़ियाँ। कितने सिलेंडर पे होगी ये? 3 सिलेंडर पे। और हॉर्स पावर की बात करें? 35 हॉर्स पावर, ठीक है। माइलेज क्या निकालते हुए कितने घंटे? माइलेज 3-3.5 लीटर पे 1 घंटा निकाल देगी, ठीक है। बाकी टायर्स की बात करेगा, कितने परसेंट लाइफ बाकी होगी? अभी 95%। 95% इसकी टायर्स की लाइफ बाकी है। बाकी आप इस सोनालिका का पूरा फुल वॉक अराउंड ले सकते हैं। बात करें स्टीयरिंग की, तो स्टीयरिंग मैनुअल या फिर? हाँ, मैनुअल है। मैनुअल ही पे है, ठीक है। तो आते हैं इसकी डिमांड पे, क्या डिमांड कर रहे हैं? इसकी डिमांड 4,25,000 रुपये है। 4,25,000। ऑन रोड कितने की आती होगी? ऑन रोड 5.5 लाख रुपए की। 4,25 की है, पिछले साल की अप्रैल की, यानी कि बस इसको 1 साल हुआ है। बाकी संकल्प ट्रैक्टर बाजार में एक संकल्प आप ये लीजिए, हमारे चैनल के माध्यम से अगर कोई आता है तो उसको आप अच्छा खासा डिस्काउंट देंगे। बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है। बिल्कुल। अगले ट्रैक्टर पे आते हैं। एक और हमारे पास सोनालिका DI 745 सिकंदर, ठीक है। फुल ब्लू कलर पे आपको मिल रहा है। मॉडल कौन सा होगा? ये 2019 मॉडल, ठीक है। ओनर की बात करें? फर्स्ट ओनर। चलिए कितना सारी हमारे पास फर्स्ट ओनर गाड़ियाँ मिलेंगी, ठीक है। चलिए 1200 घंटे। 1200 घंटे चल चुकी है। कितने सिलेंडर पे होगी? 3 सिलेंडर पे। और हॉर्स पावर की बात करें? 50 हॉर्स पावर। 50 हॉर्स पावर पर है। ये भी माइलेज सेम निकालती होगी पिछले से? नहीं, माइलेज इसका 4 लीटर है, 4-4.5। स्टीयरिंग मैनुअल? पावर स्टीयरिंग पे मिल रहा है, ठीक है। टायर्स की लाइफ क्या होगी? टायर्स की लाइफ है 80%। 80% टायर्स की लाइफ बाकी है, ठीक है। बाकी आप इस सोनालिका का पूरा फुल वॉक अराउंड ले सकते हैं। तो आते हैं डिमांड पे। डिमांड है 4,80,000 रुपये। ऑन रोड? ऑन रोड है 6.5 लाख रुपये। 6.5 की है। 2018 का मॉडल है। 18 का ना? नहीं, 2019। ये 19 का है, सॉरी 19 का मॉडल। इसकी डिमांड रखी है 4,80,000। 4,80,000, जो कि ऑन द टेबल थोड़ा बार्गेनिंग हो जाएगी ना? जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। अगले ट्रैक्टर पे आते हैं। तो पवन भैया, अगला ट्रैक्टर हमारा महिंद्रा का 265 DI फुल रेड कलर पे, पावर प्लस। डिटेल्स क्या है? मॉडल 2019 मॉडल, हाँ, ठीक है। ओनर? फर्स्ट ओनर। सारी हमारी गाड़ियाँ हमारे पास सब फर्स्ट ओनर है, ठीक है। पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सब फर्स्ट ओनर ही मिल जाएगा। गाड़ी फर्स्ट ओनर पे। कितने सिलेंडर पे होगी? 3 सिलेंडर पे होगी। हाँ, 35 हॉर्स पावर है। 35 हॉर्स पावर है। हाँ, स्टीयरिंग 500 घंटे मैनुअल स्टीयरिंग। मैनुअल स्टीयरिंग है, 500 घंटे चली हुई है। माइलेज क्या देती होगी? माइलेज 3-3.5 लीटर। 3-3.5 के अराउंड देती है, ठीक है। बाकी टायर्स की फोकस किया जाए अगर? 90% है। बाकी बस महिंद्रा पावर प्लस 265 DI का पूरा फुल वॉक अराउंड ले सकते हैं। तो पवन भैया इसकी डिमांड क्या कर रहे हैं? इसकी डिमांड है 4,15,000। 4,15,000 में आपको महिंद्रा मिल रही है, जो कि ऑन द टेबल थोड़ा बार्गेनिंग इसमें भी हो जाएगी ना? हाँ, हो जाएगी, बिल्कुल हो जाएगी। अगले ट्रैक्टर पे आते हैं। तो अगला है पवन भैया एक और सोनालिका जी, DI 740 थर्ड। डिटेल्स क्या है? 2019 मॉडल, हाँ, ठीक है। 500 घंटे चला हुआ है। ओनर? फर्स्ट पूछने की जरूरत नहीं है, ठीक है। हाँ, 40 हॉर्स पावर में है। सिलेंडर 3। और स्टीयरिंग की बात की जाए? मैनुअल स्टीयरिंग पे मिल रहा है। टायर्स की क्या होगा? 80% है, ठीक है। फुल आपको ब्लू कलर मिल रहा है। आप भी इसका सोनालिका पूरा फुल वॉक अराउंड ले सकते हैं। क्या डिमांड कर रहे हैं इसकी? 4,25,000। 4,25,000 में आपको ये सोनालिका मिल रही है, जो कि ये भी थोड़ा बहुत बार्गेनिंग हो जाएगी ना? हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। अगले ट्रैक्टर पे आते हैं। तो
तो पवन भैया अगला है हमारा पावर ट्रैक, यूरो पावर ट्रैक 42 हॉर्स पावर, 2019 मॉडल। हाँ ओनर फर्स्ट जैसा कि बता रहे हैं। हाँ, चलिए कितना होगी? 44 है, 600 घंटे चली और ठीक है। माइलेज 4 लीटर लगभग, 4 लीटर के आसपास निकालती है। सिलेंडर कितने होंगे? 3 सिलेंडर 44 HP में है। स्टीयरिंग की बात करें, मैनुअल स्टीयरिंग है। टायर्स की लाइफ क्या होगी? टायर्स लाइफ 90% टायर्स की भी लाइफ बाकी है। बाकी आप इस भी यूरो पावर ट्रैक का पूरा वॉकराउंड ले सकते हैं। तो पवन भैया इसकी डिमांड क्या कर रहे हैं? इसकी डिमांड हमारी है 4,80,000 रुपये। 4,80,000 जो कि ऑन द टेबल बार्गेनिंग जैसा कि। अगले ट्रैक्टर पे आते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि बाराबंकी में लॉकडाउन लगा हुआ था, इसलिए अभी यहाँ ट्रैक्टर स्टॉक में थोड़ा कम है, धीरे धीरे और बढ़ता रहेगा। तो हम लोग और उसको कवर करेंगे। तो इस वीडियो को हम लोग एंड करते हैं लास्ट बट नॉट द लीस्ट ट्रैक्टर से, मैसी फर्गूसन 7250 GI। डिटेल्स पे आते हैं। ये 46 हॉर्स पावर में 3 पिस्टन में है, मैनुअल स्टीयरिंग है और 800 घंटे चला हुआ है। 800। हाँ। माइलेज कितनी निकालती होगी? माइलेज 4-4.5 लीटर। ठीक है। टायर्स लाइफ 90%। और स्टीयरिंग मैनुअल है। ठीक है। 90% टायर्स की लाइफ है। जी। बाकी आप इसका देख सकते हैं, आपको रेड एंड थोड़ा बहुत आपको इसमें सिल्वर टोन भी मिल जाएगा। पूरा वॉकराउंड आप इसका ले सकते हैं। तो भैया हमारा लास्ट ट्रैक्टर डिमांड बताइएगा। 4.5 लाख रुपए। 4.5 लाख में आपको मैसी मिल रही है, जो कि ऑन द टेबल थोड़ा बार्गेनिंग इसमें भी हो जाएगी ना? बिल्कुल हो जाएगी, कर देंगे आप। तो ये बताइएगा पवन भैया, यहाँ पे जैसे आपने ट्रैक्टर बहुत सारे दिखा दिए हैं, यहाँ पे फाइनेंस की सुविधा बताइएगा क्या है? फाइनेंस LNT से हम लोग करवाते हैं। हो जाएगा। ये बस बाराबंकी वालों के लिए, बाहर भी नहीं, सबके लिए, ऑल ओवर यूपी के लिए। पूरा यूपी कवर हो सकता है। आपके लिए बहुत अच्छी बात है, खुशी की बात है, क्योंकि बहुत लोग हमारे गोरखपुर या फिर बाहर से भी जुड़े हुए हैं। बिल्कुल। ये कितने % डाउन पेमेंट करके गाड़ी उठा सकते हैं? लगभग 1.5 लाख रुपए देके डाउन पेमेंट। आप कोई भी ट्रैक्टर? 19-20 मॉडल गाड़ियाँ हैं जी से नहीं। हाँ, लगभग ठीक है। 1.5 से 2 लाख रुपए डाउन पेमेंट करके गाड़ियाँ उठा सकते हैं। हमारे किसान भाई अगर लेना चाहे किस पे ले सकते हैं? फाइनेंस पे भी ले सकते हैं। खतरा खतौनी मतलब कुछ हो सकता है? नहीं, बस पैन कार्ड आधार कार्ड लेके सिविल सही होनी चाहिए, बस उस पर ही हो जाएगा। ठीक है। बाकी भैया की सारी डिटेल्स आपको विद नाम, नंबर, एड्रेस नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा। आप यहाँ विजिट करिए, ट्रैक्टर पसंद करिए, टेस्ट ड्राइव करिए, थोड़ा बहुत बार्गेनिंग उसमें करा करके अपने साथ अपने घर ले जाइए। ठीक है। तो पवन भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया अपना समय देने के लिए, धन्यवाद आपका। तो दोस्तों आज आपके लिए बस इतना ही। आपको वीडियो कैसे लगी नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। सब्सक्राइब के साथ साथ आपको जो बगल में घंटी मिल रही है आप उसको भी दबाना, उससे हमारे नए वीडियो जानकारी सबसे पहले आप तक पहुँचेगी। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे कुछ मजेदार और यूजफुल वीडियो साथ। टिल देन बाय बाय, जय हिंद।